Dear students, welcome to UL classes. Today we are going to teach you another lesson from this book. The lesson is the smell of bread and the sound of money. So let's go back to the goal. सबसे पहले हम रीडिंग करते हैं, उसके बाद फिर बच्चों हम इसका हिंदी अनुवाद भी देखेंगे. तो चलिए शुरू करते हैं. Have you ever been to a shop selling bakery items? Have you smelled the delicious products there? How did you feel? There was once a stingy baker, but he baked delicious bread. There was a poor man. He wished to enjoy, wished. You can read this word with both the pronunciation. Wished. He wished to enjoy sweet smelling bread, but he did not have any money. So he would stand outside the bakery every day, enjoying the nice smell of baking bread. The baker was very angry with the poor man. He felt that anyone who smelt his delicious products should pay for the smell. So he took the poor man to court. चलिए बच्चों, हम इसका हिंदी अनुवाद भी देख लेते हैं. द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी. स्मेल का माना होता है बच्चों गंध या बू. द स्मेल ऑफ ब्रेड, पावरोटी की गंध या पावरोटी की बू. एंड द साउंड का माना होता है बच्चों आवाज़. ओके, ऑफ मनी. एंड द साउंड ऑफ मनी, और पैसे की आवाज़. द स्मेल ऑफ ब्रेड, पावरोटी की बू या पावरोटी की गंध. एंड द साउंड ऑफ मनी, और पैसे की आवाज़. चलिए इस येलो कलर के बॉक्स में भी देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है ऑर्मर में. सबसे पहली लाइन है, हैव यू एवर बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स. हैव यू एवर बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स. बेकरी आइटम्स कहते हैं बच्चों बिस्किट पावरोटी जैसी चीज़ है. सेलिंग बेचना, शॉप मीन्स दुकान. हैव यू एवर बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स. क्या आप कभी गए हैं टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स, एक बिस्किट पावरोटी जैसी चीज़ें बेचने वाली दुकान में. हैव यू स्मेल्ड, स्मेल का माना होता है बच्चों सूंघना, या फिर बू भी होता है और सूंघना भी होता है, उसी से स्मेल्ट बना है. हैव यू स्मेल्ड, क्या आपने सूंघा. द डिलीशियस प्रोडक्ट्स, डिलीशियस का माना होता है बच्चों मज़ेदार. इसको हम उर्दू में कहेंगे लजीज और हिंदी में कहेंगे स्वादिष्ट. ओके बच्चों, डिलीशियस प्रोडक्ट्स मज़ेदार स्वादिष्ट चीज़ों को, स्वादिष्ट प्रोडक्ट्स को. देयर वहाँ. हैव यू स्मेल्ड द डिलीशियस प्रोडक्ट्स देयर, क्या आप वहाँ मज़ेदार लजीज चीज़ों को सूंघा है, यानी लजीज मज़ेदार बिस्किट पावरोटी जैसी चीज़ों को सूंघा है. हाउ डिड यू फील, उसके बाद कही जा रही है हाउ डिड यू फील, आपने कैसा महसूस किया, आपको कैसा लगा. चलिए आगे देखते हैं, हम कहानी पढ़ के देखते हैं इसमें क्या है बच्चों. आप सबसे ज़्यादा प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान दीजिए, अनुवाद तो वैसे भी हो जाएगा. ओके बच्चों, तो देखिए देयर वॉज वंस अ स्टेंजी बेकर. स्टेंजी का माना होता है बच्चों मेजर, कंजूस. जो कंजूस होता है उसे स्टेंजी कहते हैं. बेकर कहते हैं बिस्किट बनाने वालों को, जैसे बेक से बना है ये बेकर. बेक कहते हैं पकाना, सेकना, उसी से बेकर बना है. बेकर अ पर्सन हु बेक्स ब्रेड, केक एट्सेट्रा. जो ब्रेड और केक वगैरह बनाता है उसी को हम क्या कहेंगे, बेकर कहेंगे. देयर वॉज वंस अ स्टेंजी बेकर, एक बार एक कंजूस पावरोटी बनाने वाला या बिस्किट बनाने वाला था. बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड, यहाँ भी बेक से बेक्ड ही बना है. बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड, डिलीशियस ब्रेड मने मज़ेदार पावरोटी.
लेकिन वो मज़ेदार पावरोटी बनाता था। ओके, देयर वॉज अ पुअर मैन, एक गरीब आदमी था। पुअर मैन का माना होता है बच्चों गरीब आदमी। ही विश टू इंजॉय, वो आनंद लेना चाहता था। विश का माना होता है बच्चों बेसिकली ख्वाहिश करना या आनंद लेना, किसी चीज़ की चाह रखना, ये भी माना होता है। जैसे हम कहते हैं ये विश से बना है, जैसे हम कहते हैं आई विश टू मेक अ कंप्लेंट, मैं एक शिकायत करना चाहता हूँ। तो उसी तरह आई विश टू इंजॉय, मैं इंजॉय करना चाहता था। तो यहाँ पे ये जुमला है ही विश टू इंजॉय, वो इंजॉय करना चाहता था किस चीज़ का। आगे है स्वीट स्मेलिंग, मीठी खुशबू। स्वीट स्मेलिंग माना होता है मीठी खुशबू। और आगे है ब्रेड, पावरोटी। तो ही विश टू इंजॉय स्वीट स्मेलिंग ब्रेड, स्वीट स्मेलिंग ब्रेड मीठी खुशबू वाली पावरोटी। ही विश टू इंजॉय स्वीट स्मेलिंग ब्रेड, वो मीठी खुशबू वाली पावरोटी का आनंद लेना चाहता था, यानी मीठी खुशबू वाली पावरोटी खाना चाहता था। बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी, लेकिन उसके पास कोई पैसा नहीं था, क्योंकि बिकॉज ही वॉज अ पुअर मैन, इसलिए कि वो एक गरीब आदमी था, पैसा नहीं था, बस चाह रखता था। सो ही वुड स्टैंड, इसीलिए, चुनांच इसी को हम कहेंगे चुनांच या इसीलिए। स्टैंड माने खड़ा रहना, आउटसाइड द बेकरी, बेकरी के बाहर। बेकरी कहते हैं बच्चों जहाँ बिस्किट पावरोटी वगैरह बनते हो। अ प्लेस वेयर ब्रेड एंड केक्स आर मेड एंड समटाइम्स सोल्ड, एक ऐसी जगह है जहाँ पावरोटी और केक्स बनाए जाते हैं और कभी कभी बेचे जाते हैं। ऐसी जगह को हम क्या कहेंगे, बेकरी कहेंगे। तो सो ही वुड स्टैंड, इसीलिए वो खड़ा रहता था आउटसाइड द बेकरी, बेकरी के बाहर, एवरी डे, हर रोज, enjoying the nice smell of baking bread। बेकिंग ब्रेड, पावरोटी के पकने को क्या कहते हैं, पावरोटी जब पकाई जाती है उसको बेकिंग ब्रेड कहते हैं। नाइस स्मेल, अच्छी बू, अच्छी गंध। तो enjoying the nice smell of baking bread, पावरोटी बनने की अच्छी खुशबू को इंजॉय करता। पैसा तो था नहीं इसलिए वो इंजॉय करता, यानी वो आनंद लेता। पावरोटी बनने की मीठी खुशबू का वो आनंद लेता। ठीक है, उसके बाद है द बेकर वॉज वेरी एंग्री विद द पुअर मैन। एंग्री का माना नाराज या गुस्से में। तो द बेकर वॉज वेरी एंग्री, वो बहुत गुस्से, ये कंजूस था, बिस्किट बनाने वाला बेकर। द बेकर वॉज वेरी एंग्री, ये बिस्किट बनाने वाला बहुत गुस्से में था विद द पुअर मैन, गरीब आदमी के साथ। तो बेसिकली इसका तर्जुमा होगा बच्चों द बेकर वॉज वेरी एंग्री विद द पुअर मैन, तो बिस्किट बनाने वाला गरीब आदमी से बहुत गुस्सा हुआ। ऐसे तर्जुमा करेंगे हम। ही फील्ड दैट, उन्होंने महसूस किया या उन्होंने सोचा, एनीवन, हर एक के बारे में, उन्होंने हर एक के बारे में सोचा। हु, जो भी, स्मेल्ट, आप पढ़ चुके हैं इसको एक बार। स्मेल्ट माने सूंघना, जो भी सूंघता है हिज डिलीशियस प्रोडक्ट्स, उसके लजीज और स्वादिष्ट प्रोडक्ट्स को, सामान को, बिस्किट पावरोटी को, शुड पे फॉर द स्मेल, तो उसे क्या करना चाहिए, सुगंध के लिए क्या करना चाहिए, उसे भुगतान करना चाहिए। क्या कहते हैं, खुशबू की जो है कीमत अदा करनी चाहिए। वो बेसिकली यही कहना चाहते हैं कि ही फेल्ट दैट एनीवन, उन्होंने हर एक के बारे में महसूस किया, हु स्मेल्ट हिज डिलीशियस प्रोडक्ट्स, जो भी उसके मज़ेदार प्रोडक्ट्स को सूंघते हैं, शुड पे फॉर द स्मेल, तो उसे सूंघने की कीमत अदा करना चाहिए। सूंघने की कीमत अदा करनी चाहिए। सो ही टुक द पुअर मैन, इसीलिए उसने गरीब आदमी को पकड़ा। ये टेक से बना है, टुक। टेक का माना तो बच्चों लेना और पकड़ना भी, तो उसी से टुक बना है। सो ही टुक द पुअर मैन, उसने गरीब आदमी को पकड़ा, टू कोर्ट, और कोर्ट लेके गया। ओके, तो बच्चों यहीं से हम
अपनी वीडियो ख़त्म करते हैं। अब नेक्स्ट पार्ट जो है नीचे वाली जितनी इबारत सेंटेंसेस बाकी हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। तो यहाँ से बस वीडियो ख़त्म करते हैं। आप लोगों से यही मैं निवेदन करूँगा कि आप लोग बार बार इस वीडियो को देखें, अपने दोस्तों को शेयर करें और बार बार सुनिए, क्योंकि इंग्लिश में सबसे ज़्यादा प्रोनंसिएशन इम्पोर्टेंट होते हैं बच्चों। और खुश रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।